अरे मैं क्या करूँ, इस मोमबत्ती से इसको चिपका लेती हूँ। लो टोनू की दादाजी, इसको खाकर देखो। अरे तुम पागल हो क्या? गुजिया को कोई मोमबत्ती से चिपकाता है क्या? पागल की पागल ही रहोगी। अरे दोस्तों, गलती तो मेरी ही है न, मेरे पास इतने पैसे तो नहीं है कि मैं उसको मशीन ला कर दे सकूं। लेकिन दोस्तों, मैं कर भी तो क्या सकता हूँ, बेचारी उसकी भी मजबूरी है। मेरे घर में इतनी चीजें नहीं है कि वह सारी चीजों का काम कर सके। लेकिन दोस्तों कोई बात नहीं, मेरे पास टैलेंट की कमी थोड़ी ना है। दोस्तों मैं अपनी पत्नी के लिए एक ऐसी मशीन बना कर दूंगा कि जिसे देखकर सारे लोग तो हैरान ही हो जाएंगे। और दोस्तों ये देखो, मशीन बनने ही वाली है। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज इस गरीब को एक सब्सक्राइब कर देना। और देखो दोस्तों, ये बन चुकी है। आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अरे ये लो, मैंने मशीन बना दी है। अब तुमको ज्यादा काम करने की जरूरत नहीं है।